देखिए हवेली के अंदर हम लेकर चलते हैं। देखिए कौन कौन भूत भेट आता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम एंट्री कर रहे हैं पुरानी हवेली के अंदर में। देख लीजिए पहले चलिए, इसी में हुआ था पुरानी हवेली फिल्म शूटिंग। देखिए पूरा अंधेरा अंधेरा है। देखिए दिखा रहा है आपको। चलिए चलिए बहुत कुछ कौन, अरे मुँह चाभा होता है साल। अरे बाप रे बाप, कहाँ से आ गई थोड़ी भाई। बाप रे बहुत डर लग रहा है भाई, पुरानी हवेली के अंदर में। चलिए देखिए टूट गया पूरा घर, साफ नहीं हटा सकते हैं, कुछ नहीं दिख रहा पूरा इसी तरह बन रही है मेरे पास। लेके चलते हैं छत पे, दीपा नहीं रखे हैं बहुत भयंकर। इसीलिए कितना जब बनाते वीडियो बहुत वाला कितना बढ़िया मजा आता है। चलते हैं। अरे बाप रे हमको तो डर लग रहा है। सीढ़ी सीढ़ी ये भूत बेटा आएगा ना बहुत। देखिए पूरे जंगल में है पूरे छत पे जंगल। देखिए कौन सा जानवर है देखिए। देखिए बहुत सारा जान के खेल के दिखा रहे हैं।